खोतिला के 15 आपदा पीड़ितों को भवन बनाने के लिए पहली किस्त जारी, बोले ब्लॉक प्रमुख धन सिंह धामी। सरकार है गंभीर, शेष पीड़ितों का भी होगा शीघ्र विस्थापन। खोतिला के आपदा पीड़ित 15 परिवारों को राहत मिली है। प्रशासन के द्वारा जारी भवन बनाने के लिए पहले किस्त के तौर पर 2 लाख राशि का चेक पीड़ितों को तहसील मुख्यालय में ब्लॉक प्रमुख धन सिंह धामी के द्वारा वितरित किया गया। उन्होंने कहा कि शेष आपदा पीड़ितों के विस्थापन के लिए मुख्यमंत्री से वार्ता की गई है। सरकार पूरी तरह से पीड़ितों के विस्थापन के लिए गंभीर है। शेष लोगों का शीघ्र विस्थापन किया जाएगा। कि उन लोगों को धनराशि उपलब्ध करा दी गई है, जिसमें से प्रथम किस्त के रूप में आज 2-2 लाख रुपया सबको वितरण कर दिया गया है। और जिनके पास ज़मीन नहीं थी, जो भूमिहीन थे, जिनका मकान बना था, उसके लिए योजना बन रही है। और सरकार से भी हमने मांग की है कि उन लोगों के पुनर्विस्थापन के लिए कोई न कोई नीति बनाई जाए और उन लोगों को भी बेघर न होने दिया जाए। सरकार पूर्ण रूप में इसमें संवेदनशील है और हमने माननीय मुख्यमंत्री जी से भी अनुरोध किया है और प्रशासन भी यहाँ से अपनी तरफ से प्रयासरत है। क्षेत्र में हर्षोल्लास से मनाया गया उत्तराखंड का लोक पर्व फूलदेई। तल्ला जोहार, बांसबगड़, मुनस्यारी, धारचूला, बंगापानी के विभिन्न स्थानों पर हर्षोल्लास के साथ उत्तराखंड का लोक पर्व फूलदेई मनाया गया। फूलदेई के पर्व पर सुबह से ही बच्चे घर के देहली को फूलों से पूजने के बाद गांव के घरों में देहली पूजने को गए। बच्चों ने प्योली, बुरास, हजारी के फूलों से लोक पर्व मनाकर सभी के सुख शांति और समृद्धि की कामना की। आपको बता दें कि फूलदेई बसंत ऋतु के आगमन पर मनाया जाने वाला त्योहार है। यह त्योहार बिना प्योली के फूल के अधूरा माना जाता है। प्योली के पीले रंग के फूलों का खिलना ही बसंत ऋतु के आगमन का प्रतीक माना जाता है। पहाड़ में बुरास और प्योली के फूलों का फूलदेई से खास नाता है। ग्राम प्रधान खुमती गोपाल सिंह ने उप जिलाधिकारी से की क्षेत्र को सूखा घोषित करने की मांग। खुमती के ग्राम प्रधान गोपाल सिंह के द्वारा आज धारचूला मुख्यालय में उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी को ज्ञापन सौंपकर क्षेत्र को सूखा घोषित करने की मांग की गई। साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से भी पीड़ित काश्तकारों को मुआवजा दिए जाने की मांग की है। जिलाधिकारी महोदय धारचूला को हमने ज्ञापन दिया है, जिसमें ये इस सीजन में गेहूँ के साथ साथ अन्य जो भी फसलें उगाई जाती हैं पूरी तरह से सूखाग्रस्त होने से फसल कटने को है। किसानों की फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई है। उनका बोया हुआ बीज भी वापस मिल पाना संभव नहीं है। ऐसे में पूरे क्षेत्र को सूखाग्रस्त घोषित करते हुए सूखा राहत से किसानों को आर्थिक सहायता दी जाए। साथ ही जो गरीब किसानों ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत फसल का बीमा कराया है, उस धनराशि का क्लेम कृषकों को मिलना चाहिए। यही हमारी मांग है। इसमें त्वरित कार्रवाई हो, ये पूरी क्षेत्र की मांग है। वॉलीबॉल में गरब्यांग कैरम में गुंजी बनी विजेता। सेनानी परमेंद्र सिंह ने पुरस्कार किए वितरित। सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत आईटीबीपी 7वीं वाहिनी मिर्ची के द्वारा चीन सीमा से सटे गरब्यांग व गुंजी की 4 टीमों के लिए आयोजित वॉलीबॉल कैरम प्रतियोगिता में गरब्यांग वॉलीबॉल व कैरम में गुंजी विजेता बनी। सेनानी परमेंद्र सिंह के द्वारा विजेता उप विजेता टीमों को ट्रॉफी व खेल किट वितरित की गई। उन्होंने कहा कि सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत पहली बार खेलों का आयोजन किया गया। भविष्य में सीमा के अन्य गांवों को भी खेल आयोजनों से जोड़ा जाएगा। वाइब्रेंट गांव बनने पर गुंजी के चहुमुखी विकास होने की बात कहते हुए प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा सीमावर्ती गांव के लिए किए जा रहे विकास कार्यों की सराहना भी की। जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम में वॉलीबॉल का फाइनल मुकाबला गरब्यांग ए और गरब्यांग बी के बीच खेला गया। रोमांचक मुकाबले में गरब्यांग बी विजेता बनी। कैरम डबल में सुंदर गुंजाल व राम सिंह गुंजाल तथा सिंगल में हरीश गुंजाल विजेता बने। स्थानीय कृष्ण गरब्याल, महिराज गरब्याल, प्रधान सुरेश गुंजाल व ब्रजेश गरब्याल ने आयोजन कराने के लिए आईटीबीपी का आभार व्यक्त किया। कमेंट्री निरीक्षक हेमंत सिंह के द्वारा की गई। निर्णायक की भूमिका सुरेंद्र सिंह, जीवन सिंह ने निभाई। इस दौरान उप सेनानी विक्रम सिंह, शेर सिंह, सहायक सेनानी मोहन हियाकी, गुंजी प्रधान सुरेश गुंजाल, गरब्यांग प्रधान ब्रजेश गरब्याल, प्रियंका गुंजाल, सुंदर दरियाल, सरपंच सतीश गरब्याल, कृष्ण गरब्याल, निरीक्षक गिरीश चंद्र, हेमंत सिपाल, चंद्र सिंह, रमेश सिंह, गगन सिंह, निहारिका गरब्याल, भागीश्वरी गरब्याल, क्षमा गरब्याल, देवकी गरब्याल आदि मौजूद रहे। एक्शन प्रोग्राम के तहत जो है गृह मंत्रालय द्वारा जो आईटीबीपी इस क्षेत्र में तैनात है, उनमें उस क्षेत्रवासियों में जो खेल की भावना को बढ़ाने के लिए, खिलाड़ियों को जो प्रोत्साहित करने के लिए इस बार सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत जो है
इस प्रकार के जो है वॉलीबॉल, क्रिकेट, कैरम, अन्य जो है प्रतियोगिताएं कराई गई है, जिसमें जो है इस प्रकार की प्रतियोगिता एक जो है कैप सिविक एक्शन प्रोग्राम द्वारा पहली बार कराई गई है। लेकिन लोगों ने बहुत ज़्यादा जो है यहाँ टीमों ने और यहाँ के जो क्षेत्रवासी है इन्होंने बहुत ज़्यादा योगदान दिया है, बहुत ज़्यादा अपना जो उत्साह दिखाया है। तो इसके लिए मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ और भविष्य में हम इस प्रकार की प्रतियोगिताएं जो है आईटीबीपी और भारत सरकार के तहत जो आगे भी करते रहेंगे और इसी प्रकार का जो सहयोग ग्रामवासियों को सभी को मिलता रहेगा। सभी के लिए धन्यवाद। मुंशियारी में शहीद सम्मान समारोह का हुआ आयोजन। बड़ी संख्या में पहुंचे पूर्व सैनिक व वीर नारियां। सैनिक विश्राम गृह मुंशियारी में सैकड़ों भूतपूर्व सैनिक व वीर नारियों की उपस्थिति में पूर्व सैनिक संगठन के द्वारा शहीद सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। सीमांत मुंशियारी के 15 वीर शहीदों के चित्रों पर पुष्प अर्पित करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस दौरान देश के लिए सर्वस्व बलिदान करने वाले शहीदों की वीरता की जानकारी दी गई। समारोह में शहीदों के परिजनों को 100 लौटाकर वो स्मृति चिन्ह भेंट कर सम्मानित किया गया। इस दौरान जिला मुख्यालय से कैप्टन उमेश फुलेरा, उमेश तिवारी, देवकी नंदन, सूबेदार मेजर दिवाकर सिंह, मुंशियारी के कैप्टन गुमान सिंह, शेर सिंह, भगत सिंह, CS कार्की, कल्याण राम, लक्ष्मण सिंह, हुकुम सिंह आदि मौजूद रहे। धारचूला में बीजेपी ने निकाली आभार रैली। नकल विरोधी सख्त कानून लाने के लिए सीएम का जताया आभार। धारचूला नगर में बीजेपी कार्यकर्ताओं ने नकल विरोधी सख्त कानून लाने के लिए मुख्यमंत्री पुष्कर धामी का आभार जताते हुए नगर मंडल अध्यक्ष महेश गर्ब्याल के नेतृत्व में आभार रैली निकाली। गांधी चौक में हुई सभा में पूर्व पालिका अध्यक्ष अशोक नबियाल, मंडल अध्यक्ष ग्रामीण हरीश धामी, ST मोर्चे के प्रदेश मंत्री वीरेंद्र नबियाल, पुनीत कुटियाल द्वारा सभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर धामी की सराहना करते हुए कहा कि उत्तराखंड में सरकार के द्वारा लाए गए नकल विरोधी सख्त कानून की देश भर में सराहना की जा रही है। अन्य राज्य भी कानून को अपने प्रदेश में लागू कर रहे हैं। वक्ताओं ने कांग्रेस पर राजनीति करते हुए युवाओं को गुमराह करने का आरोप लगाया। इस दौरान पालिका अध्यक्ष राजेश्वरी देवी, युवा मोर्चा अध्यक्ष सागर बिष्ट, न्यायी सिंहाकी, दुर्गा बिष्ट, चंदू जोशी, संदीप बोराल, संदीप सिस्ताल, ललित थापा, दुर्गा प्रसाद, उर्मिला दाबरा, बेला शर्मा, हीरा गुंजाल, राधा मर्तोलिया, शकुंतला आगरी, रेनू मर्तोलिया, सनम नबियाल, आशा गर्ब्याल आदि मौजूद रहे। समय से बिना कायदे कानून के जैसे विधानसभा में लोगों को भर्ती किया गया और हरीश साहब के समय से पेपर लीक होना शुरू हुआ, जो अभी तक उसका सिलसिला जारी रहा। तो माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने ऐसा नकल विरोधी कानून लाया जिसमें 10 साल तक कैद, उम्र कैद, 10 करोड़ तक जुर्माना वाला। तो आज जो है हम माननीय मुख्यमंत्री महोदय को, जिन्होंने हमारे उत्तराखंड के योग्य छात्रों को, अच्छे छात्रों को आगे बढ़ने का मौका दिया है इस कानून के हिसाब से, और भर्तियां भी शुरू कर दी है। लेकिन कांग्रेस के लोग आज भी आंदोलन कर रहे हैं और जैसे कल विधानसभा के सत्र में भी इन्होंने जो है राज्यपाल का अभिभाषण तो पूरा नहीं सुना है, केवल इन लोग का काम हल्ला करना है। लेकिन हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय का काम कानून बनाना और उसको सख्त से सख्त कानून बनाना, जिससे कि हमारे प्रतिभावान छात्र आगे बढ़े। उसको धन्यवाद ज्ञापित करने के लिए ये रैली होगी। धन्यवाद। कालिका खुमती में BSNL की संचार सेवा हजारों ग्रामीणों के लिए बनी मुसीबत, लोग हो रहे परेशान। 4000 से अधिक आबादी वाले ग्राम सभा कालिका खुमती में पिछले एक सप्ताह से BSNL की संचार सेवा पूरी तरह से बाधित है, जिससे स्कूली छात्रों तथा स्थानीय लोगों को मुश्किलें हो रही हैं। ग्रामीणों के द्वारा संचार सेवा को सुचारू कर राहत देने की विभाग से मांग की गई है। हमारे वहाँ ये टावर BSNL के टावर नहीं होने से बच्चों की पढ़ाई भी बंद है। हमारे आदमी बाहर है, कोई संपर्क हो नहीं पा रहा। सर शासन प्रशासन और BSNL कंपनी वालों को ध्यान देना चाहिए। हमें कितनी परेशानी है, पढ़ाई नहीं, बच्चे वो ऊपर कहाँ खेत में पेपर देने गए हैं, कोई बातचीत नहीं हो रही है, हमें परेशानी है। कृपा करके टावर सिग्नल लगा दीजिए। मेरा नाम अंशिका धामी है। मैं कालिका बजानी गांव में रहती हूँ। कई दिनों से BSNL सिग्नल न होने के कारण हमारी ऑनलाइन पढ़ाई बाधित हो रही है। मेरे पिताजी बैंगलोर होने के कारण उनसे संपर्क भी नहीं हो पा रहा। नामिक मुंशियारी घूमने गए पर्यटक की चट्टान से गिरकर हुई मौत।
गुरा बेरीनाग से दो युवक घूमने 12 मार्च को नामिक मुंशियारी गए थे। अंकित कुमार पुत्र जसमल कुमार उम्र 20 वर्ष की पैदल चलने के दौरान चट्टान से गिरकर मौत हो गई। सूचना पर थाना अध्यक्ष चंदन बिष्ट पूरी टीम के साथ घटनास्थल पहुंचे। शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है। पुलिस के द्वारा उक्त घटना के कारणों की जांच भी की जा रही है।